Very good morning, children. Most welcome in this English class. Today we will learn about the sound of animals. You are ready? Yes, sir. In Hindi, it is known as पशुओं की आवाज. लायन के आवाज को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Roar. रोर. वेरी गुड. डॉग के आवाज को क्या कहते हैं? Bark. Bark. वेरी गुड. स्पैरो के आवाज को क्या कहते हैं? Chirp. Chirp. चर्प, नॉट चिर्प. इट इज रेड एज चर्प. CHIRP. स्पैरो चर्प. Chirp. एंड बिल्ली की आवाज को क्या कहते हैं? Meow. दैट मीन्स कैट म्यूज. एंड एलिफेंट की आवाज को क्या कहते हैं? Trumpet. Trumpet. ट्रम्पेट. वेरी गुड. एन एलिफेंट ट्रम्पेट्स. एंड स्नेक की आवाज को क्या कहते हैं? Hiss. हिस. स्नेक हिस्सेज. कौवे की आवाज को क्या कहते हैं? Cow. Cow. वेरी गुड. ए क्रो Cow. काउज. एंड गाय की आवाज को क्या कहते हैं? Moo. Moo. मू. ए काउ मूज. और डंकी की आवाज को क्या कहते हैं? Bray. ए Bray. डंकी ब्रेज. वेरी गुड. और उल्फ की आवाज को क्या कहते हैं? Hall. हॉल. ए उल्फ हॉल्स. कॉक की आवाज को क्या कहते हैं? Crow. Crow. ए कॉक क्रोज. घोड़े की आवाज को क्या कहते हैं? हॉर्स की आवाज को? Nine. Nine. नो इट इज नी. Neigh. एंड ये हॉर्स नेज. माउस की आवाज को क्या कहते हैं? Squeak. Squeak. स्क्विक. Squeak. A mouse squeaks. In this way you learnt about the sound of animals. यानी आप इस तरीके से पशुओं की आवाज़ को सीखें. अगली कड़ी में आप और भी पशुओं की आवाज़ को सीखेंगे. Thank you, sir. Thank you, sir.